अगर आप यूट्यूबर और अपनी वीडियो में एल्गोरिथम डिकोडिंग वाईटी या स्टेप गुरु की तरह विजुअल के अकॉर्डिंग साउंड इफेक्ट यूज करना चाहते हो और अपनी वीडियो को भी इन क्रिएटर की तरह 10x इंगेजिंग बनाना चाहते हो, लेकिन आपको नहीं पता कि इन्हें फ्री में कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ। सो लेट्स बिगिन स्टार्ट। मैं आपको 2 तरीके बताने वाला हूँ जहाँ से आप साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, मैंने डिस्क्रिप्शन में गूगल ड्राइव का एक लिंक दिया है। सिंपली आप इस पर क्लिक करके मोस्ट यूजेबल साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। मैं खुद भी अपनी वीडियो में इन्हीं साउंड इफेक्ट को यूज़ करता हूँ और एल्गोरिथम बाई डिकोडिंग वाईटी भी। सेकंड मेथड जो कि मेरा फेवरेट मेथड है, पिक्सावे वेबसाइट। इसके लिए सिंपली आप गूगल में पिक्सावे डालकर डायरेक्टली पिक्सावे वेबसाइट पे आ जाना है। देन मेनू में क्लिक कर साउंड इफेक्ट ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। सिंपली आपको जैसा भी साउंड इफेक्ट चाहिए उसे सर्च बार में टाइप कर सर्च कर लेना है। देन साइट पर आपको एक लंबी लिस्ट मिल जाएगी, इसमें से जो भी आपको पसंद आए अपने अकॉर्डिंग उस साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर अपनी वीडियो में यूज कर सकते हैं। इस प्रकार अपनी वीडियो में साउंड इफेक्ट यूज कर 10x ग्रो कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। चैनल पर और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आने वाले हैं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर नोटिफिकेशन ऑन करके रखें। बाय बाय।